पहला ये पहला ले लो। ओके, एक शॉट लेने के बाद ये स्विच जो है ऊपर रखना है, ऊपर। ओके, स्विच ऊपर रखकर शॉट लेकर इसको 2 बार ऐसा झुकेगा तो स्टार्ट पकड़ लो। एक हुआ साउंड आ गया, उसको अंदर कर दो, इसको अंदर कर देगा। उसके बाद फिर बंद कर देगा, फिर स्विच ऑन कर देगा और फिर स्टार्ट।